हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोगों को मेरे यूट्यूब चैनल रेफ्रिजरेशन नॉलेज में स्वागत है। आजकल सभी एयर कंडीशन और रेफ्रिजरेटर में सेंसर का इस्तेमाल किया जाता है। तो हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि सेंसर क्या होता है, सेंसर क्या काम करता है और सेंसर को किस प्रकार चेक किया जाता है। हाँ दोस्तों, सेंसर एक रेजिस्टेंस रहता है जो टेम्परेचर के बदलाव होने से उसका रेजिस्टेंस का वैल्यू भी कम ज़्यादा करते रहते हैं। और हम लोग का एसी और रेफ्रिजरेटर में जो सेंसर इस्तेमाल किया जाता है उसके अंदर नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। ये रेजिस्टेंस जैसे अपने आजू बाजू का टेम्परेचर कम हो जाता है तो उसका रेजिस्टेंस का वैल्यू बढ़ाता है और टेम्परेचर बढ़ने से रेजिस्टेंस का वैल्यू कम करता है। इस प्रकार रेजिस्टेंस का वैल्यू कम या ज़्यादा होने से जो पीसीबी में जो रेजिस्टेंस के जरिए जो वोल्टेज आता है उसमें भी बदलाव आता है। और इस प्रकार पीसीबी को समझ जाता है कि रेजिस्टेंस के आजू बाजू में जो तापमान कितना रहता है और उस प्रकार पीसीबी अपना काम करता है। और दोस्तों, अभी सेंसर चेक करने के लिए हम लोग के पास एक मल्टीमीटर चाहिए और उस मल्टीमीटर को 20 किलो ओम में सेट करना पड़ता है। उसके बाद में मल्टीमीटर का टेस्टिंग वायर के ज़रिए सेंसर का 2 वायर रहता है, उनको मल्टीमीटर का टेस्टिंग वायर को जोड़ना है। उसके बाद सेंसर को अपने उंगली से मरोड़ना है। जैसे ही सेंसर को मरोड़ा जाएगा, सेंसर के आजू बाजू का जो टेम्परेचर है वो बढ़ने लगेगा। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है तो मल्टीमीटर में रेजिस्टेंस भी कम होने लगता है। इस प्रकार रेजिस्टेंस में जो बदलाव आता है तो हम लोग समझना है कि वो सेंसर ओके रहता है। अगर उंगली से मरोड़ने से रेजिस्टेंस का वैल्यू स्थिर रहता है या इन्फिनिटी दिखाता है तो समझने का है कि सेंसर खराब है। इस प्रकार सेंसर को चेक किया जाता है। आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आया रहेगा। अगर पसंद आया तो मेरे वीडियो को शेयर और लाइक करना नहीं भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। गुड बाय।